रुको, अगर सर्दी खांसी में आप चाय पी रहे हो पर गलत चाय, तो रिकवरी स्लो हो सकती है। एंड तक देखो, मैं बताऊंगा तुलसी अदरक चाय का सही तरीका। पहले जान लो इसके 5 पावरफुल फायदे। नंबर 1, तुलसी और अदरक की चाय सर्दी, खांसी और गले की जलन में फास्ट रिलीफ देती है। नंबर 2, ये चाय इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती है, जिससे बॉडी इन्फेक्शन से बेटर फाइट करती है। नंबर 3, तुलसी अदरक चाय चेस्ट कंजेशन को लूसन करती है और ब्रीदिंग इजी बनाती है। नंबर 4, इस चाय से फीवर के टाइम बॉडी को कंफर्ट मिलता है और बॉडी पेन कम होता है। नंबर 5, रात को तुलसी अदरक चाय पीने से रिकवरी फास्ट होती है और नींद भी अच्छी आती है। बस याद रखो, तुलसी अदरक चाय तभी काम करती है जब सही क्वांटिटी और सही टाइम पर पी जाए।